तो हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट कहाँ से ले। आप जो कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, कॉमेडी से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं, तो आपको साउंड इफेक्ट की बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि साउंड इफेक्ट लगाने से आपका वीडियो बहुत अच्छा होता है। तो हम आज के वीडियो में हम बताएंगे कि आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउनलोड करें और कहाँ से ले। कोई कॉपीराइट का झमेला नहीं, बिल्कुल आप यूट्यूब वीडियो के लिए, शॉर्ट वीडियो के लिए बिल्कुल यूज कर सकते हैं। बिना किसी देरी करते हुए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। फाइनली सबसे पहले आपको आ जाना है क्रोम पे। क्रोम पे आने के बाद यहाँ पर सिंपली आपको सर्च करना है माई स्टैंड। तो मेरा पहले से लिखा हुआ है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो आपको भी सर्च कर लेना है माई स्टैंड। माई स्टैंड सर्च करने के बाद आपको पहला वाला वेबसाइट जो है आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पर ढेर सारा नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट आ जाएंगे। आप यहाँ पर अपने हिसाब से वीडियो के लिए, शॉर्ट वीडियो के लिए ले सकते हैं। तो मैं आपको एक सुनाता हूँ। What a good boy. Oh my God. तो ऐसे ही नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट यहाँ पर ले सकते हैं आप। कॉमेडी के लिए कोई चीज़ का झमेला नहीं, आप बिल्कुल फ्री है, यूज कर सकते हैं यूट्यूब के लिए। तो ऐसे ही आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, कोई कॉपीराइट का झमेला नहीं है। तो डाउनलोड कैसे करते हैं, आपको यहाँ पर सीधे यहाँ पर दाब देना है। दाब देने के बाद सबसे नीचे देखे है डाउनलोड का ऑप्शन, यहाँ पर आपको डाउनलोड कर देना है। तो फाइनली डाउनलोड हो गया। ऐसे ही आप नो कॉपीराइट फनी साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, कोई तो कॉपीराइट का झमेला नहीं है। ऐसे ही नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट यहाँ से आप ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और अपने यूट्यूब शॉर्ट वीडियो के लिए, कॉमेडी से रिलेटेड वीडियो के लिए आप यहाँ पर साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। आपका वीडियो अच्छा भी होगा, क्वालिटी भी अच्छा होगा, व्यूअर को देखने में अच्छा लगेगा। तो यहीं से आप नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट ले सकते हैं, कोई कॉपीराइट का झमेला नहीं। तो आई हो आपको वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।